हेलो, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। दिस इज़ योर दोस्त एंड होस्ट बाइकर बापुन। तो कैसे हैं आप लोग? तो अभी जो ऑडियो आ रहा है अपना मीडिया मोड के साथ आ रहा है, तो एक्सटर्नल माइक लग चुका है। तो अभी जो है टेस्टिंग हो रहा है। आई होप ऑडियो काफ़ी अच्छा आए मेरा जो है होप। तो इतनी मेहनत के बाद, इतनी टाइम के बाद जो है अपना ऑडियो अभी देखते हैं, जाके चेक करेंगे रूम में कैसे ऑडियो आ रहा है अपना तो डेली ब्लॉगिंग टाइप नहीं हो पा रहा है। फिर भी अभी मैं हूँ फ़िलहाल गांव पे, और अभी मैं टेस्टिंग कर रहा हूँ अपना GoPro Hero 9 विथ माइक एडाप्टर। ऑडियो क्वालिटी आई होप अच्छा आए। तो कैसे हैं आप लोग? विंड ब्लास्ट इतना ज़्यादा ना आए तो अच्छा होगा। कैमरा एंगल पता नहीं कैसे सेट है, थोड़ा टिल्ट है आई होप सो। तो इस सब को एडजस्ट करना पड़ेगा, इसके लिए तो टाइम है। आगे जाके हम इसको इम्प्रूवमेंट करेंगे। और तो यहाँ से आगे नहीं जाएंगे, वहाँ पर दोस्त हैं, उन लोगों से मिलना है। उसके बाद फिर मेरे को निकलना है एक दूसरी जगह, ठीक है ना। अभी गांव में देख रहा हूँ ना, पूरा खेती बाड़ी बहुत जोर शोर से चल रहा है। तो पिछले वाला ब्लॉग जो है वो आया थोड़ी देर में, तो इसलिए कोई बात नहीं, हम कोशिश कर रहे हैं आप लोगों को जल्दी से जल्दी अपना जो है ब्लॉग निरंतर जो है इतना लेट हो रहा है ना, उसको जल्दी लाने की कोशिश कर रहे हैं। देखते हैं आगे क्या होता है। एट बोलू क्या हिला है? जामतल डाकू थे, फोन करते थे जो गाधमा। तो अभी जाके नहा धो के फिर से निकलना है। यहीं पर दोस्त लोग जो थे, कल का प्रोग्राम हो रहा है। कल हमको जाना है घूमने कहीं बाहर। ओ भाई, कभी भी हादसा हो सकता है। उन कुत्तों से मुझे बहुत चिढ़ है। बाकी अच्छा है, कुत्तों को प्यार है अलग तरह से। मतलब रास्ते पे मेरे को इन लोगों से बहुत जो है नफरत है। इन लोगों की वजह से मैं 2-3 बार गिर चुका हूँ ऑलरेडी, और गिरना नहीं है मेरे को इन लोगों के लिए। तो अभी जाके चेक करते हैं अपना ऑडियो क्वालिटी कैसा आ रहा है भाई, ठीक है। तो मिलते हैं और एक ब्लॉग में। टिल देन टेक केयर, बाय बाय।